हेलो एंड वेलकम बैक एवरीवन। दोस्तों, क्या आपके साथ भी ऐसी कंडीशन आती है कि आपके घर के जो बच्चे हैं वो बिल्कुल भी वेजिटेबल्स नहीं खाते, उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है, पर हम और आप दोनों जानते हैं कि वेजिटेबल्स हमारे बच्चों की हेल्थ के लिए कितनी अच्छी है। तो ये जो रेसिपी है वो बहुत ही अच्छा सा ऑप्शन है आपके बच्चों के लिए कि वो सारी वेजिटेबल्स को खा लेंगे और उन्हें पता भी नहीं चलेगा। सिंपल मैदे से बनने वाली इस रेसिपी को दोस्तों आप झट से बनाकर उन्हें खिला सकते हैं और वो बिल्कुल भी नहीं जान पाएंगे कि इसे आपने घर में बनाया या फिर आपने इसे बाहर से मंगवाया है। तो चलिए शुरू करते हैं इस बहुत ही आसान सी रेसिपी को बनाना। दोस्तों, सबसे पहले इसके लिए हमें चाहिए होगा मैदा। आप चाहें तो इसमें आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है। उसके बाद इसमें ऐड किया है नमक को ऐड करने के बाद इसमें हमने इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऐड किया है जो कि है अजवाइन। और इन सारी चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जब हम इस तरीके के नाश्ते को बनाते हैं तो हम डो को हार्ड रखते हैं, यानी जैसे कि आप पूड़ी का आटा रखते हो उस तरीके से। अगर तो आप आटे से उसको बना रहे हो तो आप आटा भी हार्ड रखिएगा, पर यहाँ मैं मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ तो मैदे को मैं बहुत ज़्यादा मुलायम नहीं करूँगी। और दोस्तों, इसमें आप चाहें तो ऑयल भी ऐड कर सकते हैं इसी स्टेज पर। मैं यहाँ पर इस स्टेज पर ऑयल नहीं ऐड कर रही हूँ। जब मैं इसे अच्छे से गूंथ लूँगी उसके बाद इसके ऊपर ऑयल लगाकर आपको 10 से 15 मिनट तक इसे सेटल होने के लिए रख देना है। इससे क्या होगा कि आपका जो डो होगा वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। बहुत ज़्यादा गीला नहीं होगा दोस्तों, पर सॉफ्ट ज़रूर हो जाएगा। तो बस इस तरीके से आपको अपने फिंगर टिप्स की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और 5 से 10 ही मिनट में आपका जो ये डो है वो बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। इसे ढक कर ज़रूर रखिएगा दोस्तों। बस अब हम चलते हैं कुछ वेजिटेबल्स की तरफ, क्योंकि हमें अपने नाश्ते को हेल्दी भी बनाना है ताकि हमारे बच्चे हर तरीके की सब्जी को खा लें, क्योंकि नॉर्मली वो सब्जी खाने में बहुत कतराते हैं, उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। पर इस रेसिपी में आप बहुत ही आसानी से उन्हें हर सब्जी को डालकर खिला सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें ग्रेट करनी होगी इन सारी सब्जियों को। आलू को हम बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे ताकि उसका जो स्ट्रक्चर है वो हमें एज इट इज़ मिल जाए, बहुत ज़्यादा ये महीन ना होने पाए। तो बस दोस्तों इस तरीके से हम अपनी सारी ही सब्जियों को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे और हेल्दी बना सकते हैं, आप इसमें कैबेज भी ऐड कर सकते हैं, आप इसमें कोई और सब्जी भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप चाहते हैं आपके बच्चे खाएं। तो बस अब हम इसे दूसरी बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। दोस्तों, इसमें आपको आलू को पानी में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट इसको बनाएंगे। बस इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे नमक डालते ही दोस्तों ये जो सब्जियां हैं ये पानी छोड़ेंगी और उस पानी को हमें अलग करना है और उस पानी को हम फेंकेंगे बिल्कुल भी नहीं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जैसे ही आप सॉल्ट ऐड करेंगे आपको कम से कम इसे 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही रख देना होगा ताकि जो सारा पानी है वो अच्छे से रिलीज आउट हो जाए। दोस्तों, इस रेसिपी में हम मसालों का बहुत कम इस्तेमाल करेंगे, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, पर क्योंकि मैं इसे बहुत हेल्दी बनाना चाहती हूँ तो इसमें मैं मसाले बहुत कम ऐड करूँगी। बाकी दोस्तों आपके ऊपर है, आप चाहें तो इसमें अपने मनपसंद मसाले ऐड कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इसका सारा पानी स्क्वीज़ आउट करेंगे, यानी इस कटोरी में हम सारा पानी अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे और उस पानी को हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे क्योंकि उसमें स्टार्च होगा और स्टार्च हमें आगे जब हम इसकी चटनी बनाएंगे तो उसमें हमें बहुत हेल्प करेगा। तो बस इस पानी को हम आराम से अलग रख देंगे और अब हम अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे हरी धनिया, देन उसके बाद इसमें आप ऐड करेंगे हरी मिर्च और उसके बाद इसमें हम बहुत बेसिक से मसाले हैं। सबसे पहले धनिया पाउडर, जिसे हमने अच्छे से भून रखा है। देन उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी। दोस्तों हल्दी ज़रूर ऐड करिएगा, हल्दी किसी भी चीज़ में नहीं होती तो उसमें कोई भी रंग नहीं आता, फिर उसका कोई टेस्ट पर वो अच्छा नहीं लगता है। तो हम हल्दी ज़रूर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे पार्ट्स तक ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहे तो इसको हाथ से मिक्स कर सकते हैं, हाथ से ये और आसान होगा, पर क्योंकि इसमें मिर्च है तो आप कोशिश करिए आप स्पून से ही इसको अच्छे से मिक्स करिए। देन सबसे लास्ट में इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे, बस इसके अलावा आपको कोई मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हैं या फिर आमचूर ऐड कर सकते हैं अगर आप पसंद करें तो, वरना इतना ही काफ़ी है, इतना ही आपके स्नैक को बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बना देगा। तो बस अब हम इसे रेस्ट करने देते हैं और चलते हैं डो की तरफ, जो कि बहुत परफेक्ट है। और अब हम इसको 2 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, यानी कि 2 पेड़े हमें इसके बनाने हैं। कोशिश करिएगा दोस्तों दोनों सेम साइज़ के हों। बस इस तरीके से आपको 2 पार्ट लेने हैं। अगर आपने आटे का इस्तेमाल किया होगा तो बहुत ही आसानी से आपकी चपाती बन जाएगी। यहाँ पर मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है तो मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको बेलने में, क्योंकि मैदा जो होता है वो जल्दी से चपाती की फॉर्म में नहीं आता है। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बस दोस्तों यहाँ पर हमारी चपाती बिल्कुल तैयार है और अब हम चलते हैं अपने सबसे इम्पॉर्टेंट काम की तरफ। बहुत ध्यान से दोस्तों आपको देखना है, इसमें बिल्कुल भी गड़बड़ मत करिएगा। बस यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत पतला सा हमने इसका चपाती बेल ली है और अब हम इसमें अपना बैटर ऐड करेंगे, यानी हमारी फिलिंग।
फिलिंग ऐड करते समय दोस्तों 2 से 3 बातों का ध्यान रखिएगा। सबसे पहली चीज़ तो आपको फिलिंग इवन फिल करनी है, यानी कि हर तरफ आपको एक ही समान फिल करना है, कहीं से भी ऊपर कहीं से भी नीचे ना हो, कोशिश करिएगा। वैसे बिल्कुल इवन हो नहीं पाएगी क्योंकि आपकी जो सब्जी है वो कच्ची है इस वक्त, तो उसको होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, पर आप कोशिश करिएगा कि आप स्पून की मदद से इसे अच्छे से इवन कर दें। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से जब आप इसे फोल्ड करिएगा तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ का ध्यान रखना है कि बहुत टाइट आपको फोल्ड करना है। जितना टाइट ये रोल बनेगा उतना ही अच्छा आपका स्नैक बनेगा। और तीसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब आप इसके एंड पर पहुंचिएगा तो आपको इसको बिल्कुल अच्छे से लॉक करना है, जिसके लिए आपको पानी की ज़रूरत पड़ेगी। आपको सिंपली इसका जो एंड है वो थोड़ा सा खाली छोड़ना होगा ताकि आप पानी इसमें ऐड कर सकें और इसे अच्छे से बाइंड कर दें इस तरीके से। और बस हमारा रोल अच्छे से तैयार है। आप दोनों कॉर्नर्स को भी अच्छे से बाइंड कर दीजिएगा। देन उसके बाद इसके हम पीसेस को कट कर देंगे, यानी कि जो हमारे कॉर्नर्स हैं इन्हें हम बहुत आसानी से अच्छे से कट कर देंगे। और बस इसी तरीके से हम अपना दूसरा वाला पीस भी बनाकर तैयार करेंगे। लेकिन दोस्तों दोनों ही पीसेस को बनाने के बाद हम जो मेथड इस्तेमाल करेंगे वो दोनों के लिए अलग इस्तेमाल करेंगे। तो बस यहाँ पर अब हम इसके कॉर्नर्स कट कर देते हैं इस तरीके से, और बस उसके बाद आपको हाथ की मदद से इसको अच्छे से शेप दे देना है। बस परफेक्ट है आपका पीस। इसी तरीके से दोस्तों हम अपना दूसरा पार्ट भी बना लेंगे। बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपका जो रोल है वो काफ़ी टाइट होना चाहिए, ढीला बिल्कुल ही मत बनाइएगा दोस्तों। बस यहाँ पर हमारी दूसरी चपाती बिल्कुल इसी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। सेम प्रोसीजर है, सेम हम फिलिंग रखेंगे और बहुत कस के आपको इसको दबाते हुए रोल करना है ताकि बिल्कुल भी ढीला ना होने पाए। और बस एंड में पानी लगाकर इसे हम लॉक करेंगे और इसके भी हम कॉर्नर्स को कट करके उसी तरीके से बना लेंगे जैसे हमारा पहले वाला पीस था। इसके बाद दोस्तों हम करेंगे इसे स्टीम करने के लिए आपको इस तरीके का एक बर्तन चाहिए जिसमें हल्के हल्के से छेद हो। अगर आपके पास स्टीमर है तो बहुत अच्छी बात है, पर जिनके लिए नहीं है उनके लिए ये ऑप्शन बहुत अच्छा है। बस इस तरीके से हम अपने दोनों पीसेस को रख देंगे। तेल ज़रूर लगा दीजिएगा दोस्तों, ग्रीसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सरफेस आपकी ग्रीस नहीं हुई तो इसको निकालने में आपको प्रॉब्लम आएगी। और दोस्तों स्टीम करने के लिए जो पानी हम इस्तेमाल करेंगे उसी पानी में हम चटनी ही बना लेंगे। मैं आपको बताती हूँ आपको कैसे बनाना है। चटनी बनाने के लिए दोस्तों जो भी इंग्रेडिएंट चाहिए, जैसे आपके टमाटर है, अदरक है, लहसुन है और जो आपकी लाल मिर्च है, इसे हम पानी में रख देंगे और उसी पानी के ऊपर हम अपने इस बर्तन को रख देंगे। और जब हम इसे ऑन करेंगे तो हमारा पानी उबलता रहेगा, जिसकी हेल्प से ये अच्छे से स्टीम हो जाएगा और हमारी चटनी का जो इंग्रेडिएंट है वो भी बनकर तैयार हो जाएगा। तो बस दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे दोनों पीसेस बहुत अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और यहाँ पर हमारा जो चटनी का इंग्रेडिएंट है वो भी तैयार है। तो जब तक दोस्तों ये ठंडा होता है हम चलते हैं चटनी की तरफ, जिसके लिए सबसे पहले आपको इसका पानी अलग करने की ज़रूरत नहीं है। आपको लग रहा होगा बहुत ज़्यादा पानी है, पानी दोस्तों बहुत ज़्यादा नहीं है। आप इसकी चटनी बहुत ज़्यादा थिन बनाइएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगेगी। मैं उतना ही पानी कम करूँगी जितना मैं एक्स्ट्रा ऐड कर रही हूँ, यानी जो हमारा वाटर बचा था सब्जियों से, जो पानी मैंने निकाला था उसमें स्टार्च होगा, जिसकी वजह से ये बाइंड बहुत अच्छा होगा। तो आप इसको फेंकिएगा नहीं, मैंने स्टार्टिंग में ही आपसे कहा था कि वो यूज़ आएगी आगे। तो उसका दोस्तों यूज़ हम करेंगे यहाँ पर चटनी बनाने में। सारी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे और पानी भी हम लगभग पूरा डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने बचाया है क्योंकि इतनी ही क्वांटिटी मैंने बाहर से उस सब्जी वाले पानी को ऐड किया है। बस दोस्तों इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी शक्कर ऐड करनी है बस। और इसे ग्राइंड करने के बाद आपके पास बहुत फाइन सी चटनी आ जाएगी। आप इसे बिल्कुल भी थिक मत करिएगा दोस्तों, ये फाइन ही बहुत अच्छी लगेगी, महीन ही अच्छी लगेगी। उसके बाद इसको हम गार्निश करेंगे धनिया की पत्तियों के साथ। बहुत ही डिलीशियस होने वाली है दोस्तों। जब आप इसे खाएंगे तो आप हमेशा चटनी जो बनाएंगे वो इसी तरीके से बनाएंगे, बाकी चटनियों को आप बिल्कुल भूल जाएंगे। तो बस दोस्तों अब हम चलते हैं अपने पीसेस की तरफ जो कि अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। और यहाँ पर डिफरेंस स्टार्ट होगा। यहाँ पर हम एक को अलग तरीके से बनाएंगे और दूसरे को बिल्कुल अलग तरीके से। सबसे पहले जो पीस है दोस्तों उसको हम इस तरीके से बहुत ही आसानी से कट जाएगा। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस नाइफ थोड़ी सी आप शार्प रखिएगा इस तरीके से। बस सारे ही पीसेस को आपको इसी तरीके से कट कर लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा आपको मेहनत लगाने की ज़रूरत नहीं है, पर बहुत ज़्यादा प्रेस मत करिएगा वरना सारे पीसेस आपके ख़राब हो जाएंगी। जो आपको लेयर्स दिख रही है परफेक्ट, ये लेयर्स आपको वैसे नहीं दिखाई पड़ेंगी। तो आप हल्की हल्की से चाकू चलाइएगा ताकि सारी लेयर्स बहुत अच्छे से कट हो जाए। बस इस तरीके से आपको सारे पीसेस को कट कर लेना है। और बस दोस्तों अगर आप इसे स्टीम खाना चाहते हैं तो ये आपके लिए परफेक्ट रेसिपी है। आप सिर्फ इतना ही बनाएं। और इसे और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसे आटे से बना लें। इससे हेल्दी रेसिपी आपके बच्चे कहीं और नहीं पाएंगे, क्योंकि इसमें सारी वेजिटेबल्स हैं जो उन्हें नहीं पसंद है और आटे का यूज़ है। पर मैंने यहाँ पर मैदे का यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस दोस्तों अगर आप चाहें तो इसे इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। आपके घर में कोई गेस्ट आया है उसे भी आप बनाकर खिला सकते हैं। ऑप्शन आपके पास बहुत से हैं। एक ही इंग्रेडिएंट के साथ आप कई तरीके से इसको बनाकर खिला सकते हैं। और दोस्तों इसका जो स्वाद है वो इस चटनी के साथ जस्ट डबल हो जाएगा। जैसे आपकी मोमोज की चटनी होती है बिल्कुल एग्जैक्ट वैसी ही है, कुछ भी अलग नहीं है और उससे ज़्यादा डिलीशियस है।
क्योंकि इसमें हमने मिर्च का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं किया है। अब हम चलते हैं दूसरे मेथड की तरफ, जिसमें हमें इसको बड़े बड़े से पीसेस में कट कर देना है इस तरीके से, और उसके बाद हम इसे करेंगे फ्राई। सबसे पहले इसको हम नॉर्मली डायरेक्टली ऐसे ही फ्राई करेंगे और शैलो फ्राई करेंगे फ्राई पैन के ऊपर इस तरीके से। फ्लेम का आप दोस्तों ध्यान रखिएगा, फ्लेम आप लो ही रखिएगा। आपको यहाँ पर 100% कुक नहीं करना है, इसको सिर्फ 50 से 60% कुक करना है। उसके बाद हम इसको डीप फ्राई करेंगे और स्लरी के साथ करेंगे। तो स्लरी बनाने के लिए आपको पता है आपको कुछ भी नहीं चाहिए, सिंपली आपको मैदा या आटा जो भी आपके घर में अवेलेबल है उसमें हल्का सा सॉल्ट ऐड करके उसे अच्छे से मिक्स करना है। हल्का सा थिक आपको बैटर बनाना है। देन उसके बाद इसके ऊपर उसकी कोटिंग कर देंगे। पर दोस्तों उससे पहले हम इसको अच्छे से कम 50 से 60% इसी स्टेज पर कुक कर लेंगे, ताकि अंदर से हमारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो कच्चे ना रहें। क्योंकि जब आप कोटिंग से इसको पकाते हैं तो ऊपर वाली कोटिंग तो अच्छे से कुक हो जाती है, पर अंदर का जो बैटर है हमारा वो थोड़ा सा कच्चा रह जाता है। तो बस इस स्टेज तक हमें इसे अच्छे से कुक करना है। और यहाँ अब हम इसकी कोटिंग करेंगे स्लरी से, जिसको हमने मैदे से और हल्का सा उसके ऊपर नमक डाला है। आप चाहें तो इसमें कलौंजी भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें धनिया भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों, जो भी आप चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इसे सिंपल रखा है, सिर्फ आपका सॉल्ट और आपका मैदा है। बस इस तरीके से हम अपने सारे पार्ट्स पे अच्छे से कोटिंग कर लेंगे और उसके बाद हम करेंगे इसे डीप फ्राई। दोस्तों नॉर्मली जब हम किसी चीज़ को फ्राई करते हैं तो हम डायरेक्टली उसके ऊपर एक कोटिंग चढ़ाते हैं, देन उसके बाद उसको हम डीप फ्राई कर देते हैं। वो तरीका दोस्तों ऐसा है कि उसका अंदर का जो इंग्रेडिएंट होता है वो बहुत अच्छे से नहीं पकता है, और अगर पकता भी है तो बहुत टाइम लेता है। ये मेथड आपको बहुत हेल्प करेगा। सबसे पहले आप इसको 50% तक कुक कर दीजिएगा फ्राई पैन में, देन उसके बाद इसके ऊपर कोटिंग करके आप इसे अच्छे से डीप फ्राई करिएगा। तो सिर्फ आपकी आउटर कोटिंग का ही पकना रह जाएगा, अंदर के सारे इंग्रेडिएंट आपके ऑलरेडी पके होंगे। बहुत कम टाइम लगेगा आपको, बहुत ही आसानी से आपके स्नैक्स बनकर तैयार हो जाएंगे। बस दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एक साइड अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसे फ्लिप करेंगे। बस आपको फ्लिप करते रहना है तब तक जब तक कि हल्का सा ब्राउनिश ना हो जाए, क्योंकि ये आपका बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनने वाला है। फ्लेम आपको लो ही रखनी है, फ्लेम आप बिल्कुल भी हाई मत करिएगा वरना ये जल जाएगा। और हमें सिर्फ इसे कुक करना है धीमी आंच पर, ताकि ये कुरकुरा बन सके। बस दोस्तों आप इसे चाहे तो चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे चटनी के साथ इंजॉय करें, सॉस के साथ इंजॉय करें, पर जो टेस्ट इसका उस चटनी के साथ आएगा वो किसी और चीज़ के साथ नहीं आएगा। तो मेरी रिकमेंडेशन आपसे यही है कि आप इस चटनी को ज़रूर एक बार बनाकर खाएं, आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली है। अगर आप मोमोज़ की फ़ैन हैं तो एग्जैक्ट वैसी ही आपको लगेगी, इवन उससे भी अच्छी। तो बस इतना ही आपको हल्का सा ब्राउनिश करना है और अब हम इसे निकाल लेंगे। दोस्तों अगर आप इसे हाथ से कट करेंगे, हाथ से तोड़ेंगे तो आपको बिल्कुल भी लेयर्स इसमें दिखाई नहीं पड़ेंगी, पर जब आप इसे नाइफ़ की मदद से कट करेंगे तो आपको सारी लेयर्स बहुत ही फाइन तरीके से दिखाई पड़ेंगी। यहाँ पर हमारे सारे पीसेस तैयार हैं और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जब आप इसे हाथ से तोड़ेंगे तो इसमें कोई भी पीसेस आपको नज़र नहीं आएंगे, कोई भी लेयर्स नज़र नहीं आएंगी। लेकिन जब आप इसे नाइफ़ की मदद से कट करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनी हुई है। अभी आपको बिल्कुल इसमें समझ नहीं आ रहा हो कि कहाँ पर लेयर है, क्या है, क्योंकि मैंने इसको हाथों से कट किया है। पर दोस्तों जब आप इसे नाइफ़ की मदद से कट करेंगे तब आपको इसकी सारी लेयर्स क्लीन क्लियर दिखाई पड़ेंगी। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना डिलीशियस लग रहा है ये नाश्ता हमारा। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से सारी लेयर्स बहुत ही क्लीन आई हैं। तो बस दोस्तों आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। और वीडियो बिना लाइक के दोस्तों बिल्कुल मत जाइएगा।